तो गलतियां ऐसी हैं जो अक्सर लोग करते हैं, उन्हीं की वजह से कंप्रेसर चेंज करने तक बात पहुंच जाती है। आज हमारे पास आई है होंडा सिटी न्यू मॉडल और इस गाड़ी का जो कंप्रेसर है आवाज़ कर रहा है, और आपने ऐसी दो गलतियां नहीं करनी है जिसकी वजह से आपकी गाड़ी का कंप्रेसर चेंज करना पड़ जाए। इस गाड़ी का जो कंप्रेसर ये आवाज़ कर रहा है, तो चलिए मैं आपको इस गाड़ी के कंप्रेसर की आवाज़ सुनाता हूँ। ये आपने सुनी कंप्रेसर के अंदर कितनी बुरी आवाज़ है, ठीक है। अब ये आवाज़ क्यों आई है, उसकी वजह पहली ये है कि जब आपकी गाड़ी में गैस कम होती है ना, तो आपने बार बार गैस इसके ऊपर टॉप अप नहीं करानी है। अब देखें, इस गाड़ी का ये कंप्रेसर है, ये हम चेंज करेंगे। अब इसके अंदर हम दूसरा कंप्रेसर लगाएंगे, ठीक है। अब ये कंप्रेसर जो हमने निकाला है इसमें से, सही है, अब इसके अंदर हम ये दूसरा कंप्रेसर लगा रहे हैं और ये कंप्रेसर हम जो है निकाल रहे हैं, ठीक है। अब ये कंप्रेसर हम लगा रहे हैं, इसके अंदर दूसरा काबली कंप्रेसर लगा रहे हैं जो कि बाहर से आते हैं। ये इसी तरह की ही कंडीशन में आते हैं, साफ दाने बहुत कम आते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी का जो कंप्रेसर है चेंज हो चुका है। और ये देखिए माशाल्लाह, सुने मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। ऑन ऑन आवाज़ आपने सुनी है। देखिए अभी हमारा कंप्रेसर जो है सुने माशाल्लाह से हमने चेंज कर दिया है। और दूसरी गलती आप ये करते हैं कि जब भी आपकी गाड़ी के एसी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप चलाते रहते हैं, फिर करा लेंगे फिर करा लेंगे। और फिर कराने के चक्कर में फिर आपका बड़ा नुकसान होता है। अगर आप बड़े नुकसान से बचना चाहते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपकी गाड़ी ओके हो, कोई खर्चा ना हो, तो आपने हमेशा छोटे काम को जो ना फ़ौरन करा लेना है। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त एसी काम कर रहा है माशाल्लाह से। देखिए चिल हो रही है गाड़ी, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें। तो चलो फिर, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।